ओके गाइस, सो कुछ ऐसा सब बॉक्स जो है वो हमें यहाँ पे इस कीबोर्ड का मिल जाता है। यहाँ पे आर्चर टेक लैब की ब्रांडिंग है। दिस इज RGB आर्चर, मतलब इसमें आपको मिलने वाली है बहुत ही ज़्यादा भरपूर RGB। एस्ट्रा G100 इज द प्रोडक्ट्स नेम एंड ये आता है आपका सेमी मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। इसमें आपको मिल जाती है स्क्रैच रेजिस्टेंस कीज, 104 डिग्री एलिवेटेड की डिजाइन्स जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाती है। 25 एंटी घोस्टिंग कीज का सपोर्ट जो है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। ओके, बॉक्स कुछ खोलते हैं। बॉक्स हम खोलते हैं तो अंदर कुछ इस तरीके का हमें कीबोर्ड मिल जाता है। हमें यहाँ पे थैंक यू लेटर मिल जाता है। कुछ हमें यहाँ पे मैनुअल्स जो है वो मिल जाते हैं कंपनी की तरफ से। एंड यहाँ पे आ जाता है हमारा कीबोर्ड एंड इस तरफ हमारी जो है वो है वायर। सो ब्रेडेड वायर हमें यहाँ पे दी गई है। सो कीबोर्ड को हम निकाल लेते हैं फटाफट से बाहर।